तो ये लैपटॉप लेके आया मैं मामा से मांग के। इसका जो कीबोर्ड है ये अभी चल नहीं रहे, मतलब मामा बहुत कम यूज़ करते हैं। 5 साल हो गए इस लैपटॉप को, 5 साल हो गए इस लैपटॉप को। तो अभी जा रहा हूँ, एक जगह पता किया तो बोल रहा है कि मिल जाएगा, तो लेके जा रहा हूँ इसको रिपेयर करवाने के लिए। 1700 बोल रहा है, ओरिजिनल का है, देखो कोड 7 का है, इंटेल। आपको दिखा देता हूँ, अभी ऑन हो रहा है, प्लस थोड़ा सा स्लो चल रहा है। ये विंडो दबाया, अभी तक आया ही नहीं। आजा, चल नहीं रहा ये। माइक्रोसॉफ्ट खोलते हैं, एक्सेल 2007 मॉडल का है। देख रहे हैं कुछ भी नहीं चल रहा। नहीं चल रहा, तो उसको फिलहाल ये चल रहा है, ये अपने आप दिख रहा है। देखिए ये अपना आप भाग रही है, ये अपना आप भाग रहा है। तो अभी फिलहाल मैं इसको बंद कर देता हूँ। मैं बहुत देर के बाद चल रहा है, कीबोर्ड सब अपना आप भाग रहा है, अपने आप ही भाग रहा है सब, रनिंग वनिंग है। तो मिलता हूँ आपको मैं दुकान पे। ये रहा दुकान, IT केयर करके, कलेक्टर ऑफिस के सामने है, और ये चर्च वाली रोड के पास है, रानी ब्यूटी पार्लर सामने। तो अंदर चलिए, सड़क को थूक रहा, सड़क को ठीक कर रहे हैं। छोटे सा दुकान है, बस खाली थोड़ा बहुत रिपेयर वगैरह करते हैं शायद, और कुछ तो खास नहीं है। उसके बाद फिर मतलब 5 घंटा का ड्यूटी करता है, अभी साफ चेंज लेंगे गैप करता है। लैपटॉप कोई बहुत सारा मिला है, दूसरा दुकान पर नहीं है, सब अलग अलग काम करते हैं। ये कीबोर्ड किसी काम का नहीं है। अभी ये खुल चुका है।
जिसके पास लैपटॉप है उसको पता होगा, जिसके पास नहीं पता नहीं है तो देख लो, ये ऐसा होता है। ये पूरा निकलेगा। माउस वाला ये तो नहीं निकले, ये तो नहीं निकालोगे ना, खाली बस कीबोर्ड निकालोगे ना। नहीं है हेलो, ये काम लड़का 6-6:30 बजे स्टार्ट हो गया। सेम है छुट्टी ये थोड़ा अलग मॉडल है। ये वाला मॉडल कौन सा है वो? आसमान का छुट्टी में 3 मॉडल। हाँ पंद्रह तो नहीं है, 16-14 वो तुमसे 36 भी दिख रहा है। हाँ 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 ज़्यादातर यहाँ पे कीबोर्ड का ही दिक्कत आता है क्या है? कीबोर्ड सबका खराब होता है। कीबोर्ड इतना सारा पड़ा हुआ है। कीबोर्ड आया वो अभी दो मौसम की वजह से क्या है, मतलब मॉइस्चर वगैरह भी इसमें हो सकता है ना, ऐसे कुछ। पवन ये सुनो, इसका इसमें सॉफ्टवेयर डाल दो, इसमें भी सुबह ही कीबोर्ड चेंज हो। अच्छा सॉफ्टवेयर एसपी का, हाँ जनरल सॉफ्टवेयर डाल दो। ये भी सुबह डाला इसमें। कीबोर्ड का ही ज़्यादातर दिक्कत आता रोज है। एक दो कीबोर्ड चेंज होता ही है। भाई बोल रहे हैं कि ये डेली का प्रोसेस है कीबोर्ड का। सेकेंड हैंड कंप्यूटर वगैरह मिल जाएंगे यहाँ पे? रोज चाहिए मेरे को कॉल कर देना। भी यहाँ पे पीसीओ यूपीएस वगैरह रखा हुआ है, एलईडी वगैरह चाहिए तो प्रिंटर वगैरह भी रखा हुआ है यहाँ पे। तो जिसको बजट कम है तो कोई नया पुराना सेकंड हैंड लेना चाहता है तो यहाँ पे दिखाया आपका रूट। कचेरी के पास है आईटी के करके। तो ये भाई है तो ये भाई है कर देते हैं। तो कितने तक का सेकंड हैंड, अगर कम बजट का कितने तक का दे सकते हैं? स्टार्टिंग करते हैं हम लोग 10,000 रुपये से। अभी लॉकडाउन से पहले जो था, लॉकडाउन से पहले तुम्हारा हम लोग 7,000 रुपये से स्टार्टिंग करते थे, ठीक है? 7,000 का। हाँ, अब लॉकडाउन के बाद जो सिचुएशन हुआ है, हाँ थोड़ा प्राइस वगैरह रेट तो बढ़ गया है। 12,500 रुपये से स्टार्टिंग किए। स्टार्टिंग अभी तक 10,000 तक का भी है, ठीक है? अच्छा 10,000 तक का है स्टार्टिंग है। अच्छा दे देते, SSD के साथ देते हैं 10,000 रुपये में लैपटॉप। अच्छा एसएसडी के साथ। हाँ, उसके बाद 10,000 तुमको 10,000 से स्टार्टिंग में जितना आगे तक जा सकते हो। हम लोग सेकेंड हैंड में मैक्सिमम 60,000 या 65,000 तक एप्पल तक का तुमको प्रोवाइड करा देंगे, ठीक है? और उसमें क्या है, तुम्हारा i5 हो गया। i5 अभी चल रहा है लेटेस्ट उसमें। i5 i3 हमारे पास बहुत कम आता है। जनरली i5 i7 हाई कॉन्फ़िगरेशन ही आता है। अच्छा हाँ, क्या इंटर करो तब चालू होगा। हम लोग होलसेलर है, होलसेलिंग करते हैं। अच्छा ये भाई बोले होलसेलिंग वाला है। जो रेट में मैं सुना है जयपुर में कोई रेट में नहीं देना। जितना काम मैं कर दूंगा कोई करने वाला नहीं जयपुर में। अभी चलो फिर अभी बोल रहे हैं कम कर देंगे बोले, अभी देखता है मेरा काम हो जाए फिर देखता है कितना कम करते हैं। फिर और डेस्कटॉप वगैरह क्या है? सेम प्राइस का? वगैरह ही 7,000 रुपये से स्टार्ट करते होगी।
अच्छा डेस्कटॉप अगर 7,000 से है। मशीन रहता है, हम्म। उसमें तुम प्रोसेसर वो वैसे ही होता है पवन, वैसे होते रहता है। तो प्रॉब्लम उसका स्क्रीन इधर उधर करो ठीक हो जाएगा। उसमें क्या है, तुम रैम अपने हिसाब से लगा सकते हो, प्रोसेसर अपने हिसाब से अपने, हाँ, लगा तो सकते हो। उस हिसाब से रैम प्राइस प्रोसेसर प्राइस देंगे वगैरह भी 6,000 अपना। रुपए में हाँ, तुम्हारा 25-30 हजार रुपए का सीपीयू देंगे उसमें। तो यही है, यहाँ पे आके ले सकते हो आपको जिसको चाहिए। सीजी में जसपुर में पड़ता है वाला, जसपुर आके देख सकते, ले सकते हैं। तो भाई को अभी तक कीबोर्ड नहीं मिला है कि नहीं पता नहीं। इसको नापते कैसे, आगे से नापते हैं पीछे से नापते हैं? आगे से ही। मॉडल सेम है, ठीक है। अच्छा। इंटरनल कीबोर्ड में क्या होता है, हाँ। ये इसको तुम रिमूवल भी लगा सकते हो, इंटरनल भी लगा सकते हो। इसमें 3 मॉडल आता है। इसमें 3 मॉडल आता है, इसलिए आता है। देखो केबल वगैरह सब सेम है तुम्हारा, हाँ। सब कुछ सेम रहेगा, बस 1-2 बटन छोटा बड़ा रहेगा, ठीक है। ये मॉडल के ऊपर बेस आता है। अच्छा ना रांची से अच्छा, कल ही आया। तुम 1 दिन लेट कर दिया, अगर 1 दिन पहले आते ना तो आज मिल जाता तुम्हें। अरे कल जाने वाला था कि मतलब लेने के लैपटॉप, कि मैंने चलो ले आता हूँ करके, लेकिन कल मंगलवार के चक्कर में दुकान बंद। दुकान क्या मंगलवार को बंद रहता है? मंगलवार बंद ही रहता है। अच्छा। लॉकडाउन में खुलता था, सिचुएशन ठीक होने के बाद खुला। मॉडल कौन सा तुम्हारा? कल किस टाइम तक मिल जाएगा लैपटॉप मेरे को? कल तुम्हें मिल जाएगा, शायद इतने टाइम तक मिल जाएगा। हाँ? शाम तक मिल जाएगा। शाम तक? सामान वही पहुंचता है। तो कल कोई चाह रहा है ना, कल चाह रहा है लैपटॉप लेने को रांची कोई? हाँ, एक फ्रेंड जा रहा है, उसको कल मैं गाड़ी लेके भेज रहा हूँ, तो गाड़ी से बुलाया तो ये फाइनली आ चुका है मेरे पास, ये है कीबोर्ड। 1 दिन बाद लगवा रहा हूँ, और ये है सेम है कीबोर्ड। लास्ट टाइम वाले में ये, और एक ये बैक स्पेस का, ये 2 बटन था, बड़ा था बस। तो अभी लग रहा है, वेट देखो, अब देखते रहो। गाड़ी क्या है? मतलब ये छेद है ना इसमें, प्लास्टिक है। यहाँ तो पूरा फिर मैं क्या गर्म हो गया, इसके बाद देखते हैं, ठंडा लगेगा 5 मिनट। अब ये सोल्डरिंग से चिपका रहे हैं। हेलो
तो तो कितना बार बोलते हैं जी जाइए ना। अबे उसका लेने के लिए बोल रहा हूँ। किसको? लेकर पास वो तो कॉल करेंगे ना। पूरा बीच में नहीं किया ना, बीच में 60 में कर दिया ना। मेरे पास में वो और बताइए। ना ये और है ना, दो और बताइए ना। तीसरा लेयर लिख गया। फाइबर तो प्लास्टिक होता है ये सोल्डर फैब्रिक फाइबर टूटेगा नहीं तो ये तो ये एक बार लगे, इसके बाद दोबारा नहीं तो टूट जाएगा फिर नहीं टूटेगा नहीं। तो। अच्छा तो प्लास्टिक पार्टी वाला होता है। हाँ तो पुराना नहीं टूटेगा, मुड़ जाएगा नहीं टूटेगा। तो ये अब लग गया, अब लास्ट लग रहा है, फिर ये लगेगा, फिर बैटरी लगेगी। ये वाला सही होगा ना ये? वो ठीक है, कुछ नहीं होगा, कीबोर्ड सुधरना। बहुत टाइम लगे लेकिन बिल्कुल ही बाइक से काम करना पड़ता है इसमें। हाँ तो मेटल बॉडी तो वो दिक्कत होता है। ये पट्टी किस जगह है? ये हाँ ये बोर्ड में सटेगा ना तो शॉर्ट नहीं होगा उसमें। अच्छा मतलब एक तरह से आर्थिंग करता है आई थिंक। फॉइल पेपर कोई कोई जुगाड़ आता है फॉइल पेपर लगा के। हाँ या पेपर टेप से भी काम हो जाता है। अरे जल्दी 5 बजे पहले घर पहुँचा, अरे ठीक जगह इसके क्या बोलते हैं? ये स्विच ऑन ऑफ है। बताओ ना, फॉलो करना। अब नेट तुम छोटा देते ना, थोड़ा चाहिए था। सोचा पीछे वाला ठीक, बड़ा वाला नेट देते हैं। छोटे के लिए छोटा नेट। बैटरी लगेगा तो बोर्ड बोल में वो तो लगे ये वो बाहर है। तो गाइस ये फाइनल लग रहा है बड़ी देर के बाद मुशक्कत करके।
उसका लगाने के लिए भी इतना मुश्किल है। वो नहीं, वो होता है ना ऐसी ये चिमटा। उससे कट गया तो नहीं लगा तो सबका तरीका नहीं होता। ऑन करके देखें। सारी लाइन नहीं, ठीक है क्या कर चार से था शायद। काम नहीं करता कहाँ से कहते चार से के भी ऐसे तक क्या करता कुछ तो होगा किसी का एचपी का था सर, सेम एचपी का साइज सेम मॉडल का सेम। सेम चल रहा है। थोड़ा स्लो है शायद मेरे पास ब्रेक करना हम्म स्टार्टिंग फास्ट से फास्ट पे यूज होता है सेकंड ड्राइव सॉलिड स्टेट ड्राइव चलो हो गया फाइनली। दो चार दिन में दिक्कत करे तो लेके आऊँगा वापस। हाँ दिक्कत करेगा तो एकदम तुरंत लेता आना चेक करना है क्या हो गया बता दो एक बार चेक कर दोबारा चेक करते हैं। एक बार क्रॉस चेक जरूर होना चाहिए। इसको अपडेट करने के लिए क्या करना, कैसे करेंगे इसको? थोड़ा स्लो है कंप्यूटर, कहाँ से लगेगा? वो नहीं है स्टार्टिंग में तो कभी टाइम नहीं गया नहीं अभी कितना 5 क्या i5 चल रहा है ना? i7 है i5? i5 से ग्राफिक्स ठीक इसमें विंडोज 10 भी अच्छा चलेगा। कितने का लगेगा? 500 500 का? कोई अपडेट विंडो 10 मेरे का तो ये विंडो 7 है, विंडो 8 है? 7 है ना? 7 ही ज़्यादा बेटर लगता है। विंडो सब सॉफ्टवेयर रन होता है उसमें। आजकल सस्ता भी मिल जाता है। ये बहुत ज़्यादा लोडिंग करता है। रिफ्रेश के लिए एकदम तुरंत नहीं आता ना। अभी तो फिलहाल सही चल रहा है, अब देखते हैं बाद में।
क्या होता है? बाद में भी चलेगा, बाद में क्या होगा? शट डाउन। नेक्स्ट टाइम कहीं भी लैपटॉप लेके जाओ तो डॉक्टर मत भूलना, वो जरूरी होता है। भूल जाओ तो काम कैसे होगा? चलो ठीक है, चल गया। भाई का शुक्रिया, 2 घंटे लगा दिया हमारा लैपटॉप ठीक करने में। कुछ छुटा तो नहीं ना? नहीं, कुछ नहीं छूटे तो लग गया। चलो पैसा दे दिया, काम हो गया। भाई का धन्यवाद। 2-2.5 घंटे लगा दिए हमारे लैपटॉप ठीक करने में। लाइट भी बंद हो गया था ना। लैपटॉप लाइट तो 10 मिनट के लिए गया होगा मुश्किल से। एक कस्टमर का था, बाहर का था, उसको भी भेजना जरूरी था ना। फैमिली लेके आए थे ना, इसलिए थोड़ा सा लेट हो रहा था। तो वीडियो को यहीं क्लोज करते हैं यार। अच्छा लगे तो कमेंट करो, लाइक करो, सब्सक्राइब कर दो। और भाई को भी अपना चैनल सब्सक्राइब करवाते हैं अभी। चलो ठीक है, बाय गाइस।